अगर मैं तुमसे बोलूँ ये पक्षी है पर ये पक्षी उड़ता नहीं है, तुमको कैसा लगेगा? हाँ भाई, इस पक्षी का नाम है कीवी। कीवी एक ऐसा पक्षी है जिसके पंख भी हैं पर ये उड़ नहीं पाता क्योंकि इसका जो वेट है वो बहुत ज्यादा होता है। इसके जो पंख होते हैं बहुत छोटे छोटे होते हैं। अब लोग बोलते हैं कि ये पक्षी है पर उड़ नहीं पाते, पक्षी क्यों है? सबसे बड़ी चीज इसका जो स्ट्रक्चर है पक्षियों जैसा स्ट्रक्चर होता है, और इसकी जो चोंच होती है पक्षियों जैसी होती है, और सबसे मेन चीज इसके पंख होते हैं, तो इसलिए इसको पक्षी कैटेगरी में रखा गया। बट ये उड़ नहीं सकता और ये सिर्फ न्यूजीलैंड के अंदर पाया जाता है क्योंकि भाई कहीं उड़ नहीं सकता तो और कहीं जाएगा नहीं, मैट वगैरह नहीं हो पाता, तो इसलिए ओनली न्यूजीलैंड के अंदर ही पाया जाता है। आपको फैक्ट पता नहीं कमेंट करना, वैसे फैक्ट मैं इनको फॉलो कर लो।